क्या आप जानते हैं 1932 में ऑस्ट्रेलिया में आर्मी ने युद्ध किया था एमू पक्षियों के खिलाफ। हाँ, पक्षी, न कि इंसान। एक समय था जब एमू पक्षी खेतों को नष्ट कर रहे थे तो सरकार ने सोचा मशीन गन्स ले आते हैं। पर समस्या ये थी कि एमू लोग दौड़ने में फौज से तेज निकले। रिजल्ट, आर्मी हार गई, पक्षी जीत गए। तो अगली बार जब तुम्हें जीवन में हार लगे, याद रखना एमू ने भी आर्मी को हरा चुके हैं। फॉलो करें फन फैक्ट वेदा, जहां हिस्ट्री कभी सीरियस नहीं रहती।